नमस्ते दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलडीसी भर्ती परीक्षा 2024 की कट ऑफ के विषय में। आखिर कट ऑफ इसकी कितनी जा सकती है, इसके विषय में बात करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है, एलडीसी भर्ती परीक्षा में टाइपिंग के लिए पोस्ट के 3 गुना अभ्यर्थी पास किए जाते हैं, जिनकी टाइपिंग ली जाती है, जो कि 100 मार्क्स की होती है, जो कि 50-50 नंबर में डिवाइड होती है। तो इसकी कट ऑफ टाइपिंग के लिए कितनी जा सकती है, इसके बारे में देखते हैं। इसमें कैटेगरी जनरल जो है, इसकी कट ऑफ की अगर बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए 130 नंबर के आसपास जा सकती है। जिनके भी मार्क्स 130 के आसपास आ रहे हैं वो अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तथा फीमेल में वही देखें तो 120 नंबर के आसपास जिनके आ रहे हैं वो टाइपिंग करें। ओबीसी कैटेगरी में अगर देखें तो इसमें मेल कैंडिडेट के लिए 125 मार्क्स और फीमेल के लिए 115। जिनके भी इसके आसपास भी हैं, थोड़े कम भी हैं, तो भी टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि टाइपिंग से बहुत फ़र्क पड़ता है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में देखें तो 120 से 123, 120 के आसपास जिनके भी नंबर हैं वो टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। इसी प्रकार फीमेल में 115। एमबीसी कैटेगरी में देखें तो मेल कैंडिडेट के लिए 115 नंबर और फीमेल कैंडिडेट के लिए 100 नंबर जिनके भी हैं वो टाइपिंग स्टार्ट करें। अब कैटेगरी एससी और एसटी के लिए देखते हैं तो एससी कैटेगरी के लिए मेल कैंडिडेट के लिए 110 नंबर के आसपास जिनके भी हैं वो अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। आपकी कट ऑफ बस इतनी ही जाने वाली है। और फीमेल में 95 नंबर। एसटी कैटेगरी में देखें तो जिन भी मेल कैंडिडेट के 105 नंबर के आसपास हैं वो टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और फीमेल में 90 नंबर के आसपास हैं वो टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अतः जिन भी अभ्यर्थियों के इस रेंज में एलडीसी में नंबर आ रहे हैं मेल और फीमेल के, या फिर इस कट ऑफ से 5 नंबर कम भी आ रहे हैं, तो वो अपनी टाइपिंग को अभी से स्टार्ट कर सकते हैं। और टाइपिंग को बेहतर करके भी वो कम नंबर लाकर, एग्ज़ाम में कम नंबर लाकर भी सिलेक्शन ले सकते हैं। एलडीसी में टाइपिंग का काफ़ी अच्छा महत्व होता है। जिन अभ्यर्थियों के एग्ज़ाम में नंबर कम है वो अपनी टाइपिंग पर उनकी अच्छी पकड़ है यदि, तो टाइपिंग को और बेहतर करके और 100 में से अच्छे नंबर लाकर सिलेक्शन ले सकते हैं। अतः जिनके भी इस रेंज में नंबर आ रहे हैं, 5 नंबर के अंतराल में भी आ रहे हैं, तो वो अपनी टाइपिंग को और बेहतर करें, जिससे आपका फाइनल सिलेक्शन हो सके। इस एलडीसी भर्ती परीक्षा के रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट आपका अगले मंथ में जारी हो सकता है। रिजल्ट आने के 2-2.5 महीने बाद आपकी टाइपिंग ली जाएगी। 2-2.5 महीने का टाइम तो आपको टाइपिंग के लिए मिलेगा ही। रिजल्ट आपका 3 गुना अभ्यर्थियों का आएगा। पोस्ट के 3 गुना अभ्यर्थी पास किए जाएंगे टाइपिंग के लिए, जो टाइपिंग देंगे। और टाइपिंग के नंबर और एग्ज़ाम के नंबर से आपकी कट ऑफ डिसाइड की जाएगी। 300 नंबर में से 200 के एग्ज़ाम हुए हैं तथा 100 नंबर की आपकी टाइपिंग होगी। थैंक यू।